अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये मेरा बर्ड्स ऑफ पैराडाइज का प्लांट है। इसमें इतनी सारी चींटियाँ लग गई हैं, मैंने तो अभी देखा, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा इतनी चींटियाँ। मैं इसको निकाल के और साफ़ करूँगी, आप ही देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस कदर चींटियाँ ये 2 दिन में ही लगी हैं। आइए हम इसको वॉश करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके रूट्स में से तो चींटियाँ ख़त्म हो गई हैं, लेकिन अभी इसके ऊपर काफ़ी चींटियाँ हैं। इसके पत्तों के अंदर तो ढक गई हैं। ये देखें, मैंने इसको खूब अच्छी तरह से वॉश कर दिया है। अब ये बिल्कुल साफ़ हो गया है चींटियों से। अब मैं इसको एक साइड पे रख दूँगी और ये सॉइल, इसको मैं पूरा चेंज कर दूँगी। पूरी मिट्टी निकाल के बिल्कुल न्यू फ्रेश मिट्टी बना के और फिर इसको लगाऊँगी। मैंने ये गमले में थोड़े से नीम के सूखे हुए पत्ते डाले हैं इससे नीचे, और अब ये थोड़ी सी खाद डालेंगे इसके ऊपर। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको इसमें पूरा शिफ्ट कर दिया है और ये अपने माशाल्लाह से बिल्कुल सही है। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।